हार्वेस्टर गाड़ी रे भर्ती करी नेउथिले पेटी पेटी कप सिरप लक्ष लक्ष टंकार कप सिरप चोर रे करुथिले जिला बाहर को चालाण। पुलिस को चकमा देबा पई करिथिले प्लान, सबु प्लान पंड कला पुलिस। कटक रु बरगढ़ को चोरा कप सिरप चालन बेले अधा बाटरे धरिला पुलिस। एथर चोरा चालन पाई माफिया माने आपणाई थिले नुआ तरीका। हार्वेस्टर गाड़ी रे चोरा कप सिरप भर्ती करी करुथिले चालाण। गोटिए जिल्लारू अन्य जिला को चोरा कप सिरप चालाण नेई पुलिस को मिलिथिला खबर। कटक रु बरगढ़ को हार्वेस्टर गाड़ी रे चोरा कप सिरप चालाण खबर पाइबा परे अताबिरा थाना पुलिस अधा बाटरे पतरापाली शिव मंदिर निकटरे गाड़ी को अटक रखिथिला। यहाँ परे मजिस्ट्रेट को उपस्थिति रे हार्वेस्टर गाड़ी उपरे चढ़ाऊ करा जायथिला। चढ़ाऊ समय रे गाड़ी रो बॉक्स रु बाहरी थिला लक्ष लक्ष टंकार 1440 टी बोतल कप सिरप जबत करिथिला पुलिस। पुलिस गुरखापाली गाँव जितेन्द्र मेंढाली एवं कुत्तापाली गाँव निरंजन त्रिपाठी को गिरफ्त करी हार्वेस्टर गाड़ी को जबत करिछि। एही घटना रे आउ कहार संपृक्ति अछि, केउठु चोरा कप सिरप आसिला से नहीं तदंत कराजिबो। एहा सह चोरा कारोबार मास्टरमाइंड को धरिबा सह सेमानकर सबु संपत्ति जांच कराजिबो बोली बरगढ़ एसपी कहिसंती। बर्तन रेट तो प्रथम चली से माने कोन करछना तरीका बजाउछन। गतकाली खबर मिलला गोटे ट्रैक्टर विनिक्स एथरे आउछन बोली खबर पाई दियाइतला आईआईसी अताबिरा खबर दियाइतला। आईआईसी अताबिरा एवं ता स्टाफ सहित एजुड मजिस्ट्रेट एवं गवर्नमेंट विटनेस साइन रेड करथिले। रेड से जो गोटे कुबाटो हार्वेस्टर सहित दुटा लोक धरा पड़थिले। गोटे होची जितेन्द्र मंडाली आ गोटे निरंजन त्रिपाठी। ए दी जन से ट्रैक्टर थिले। धरला 12 कार्टून मिलला। से टोटल था 1440 बोतल कोरेक्स। तेणु से सब जब्त कराई छि। दियों को अरेस्ट कराई छि। सीजर आज पर एनडीपीएस एक्ट रे मजिस्ट्रेट आगे गवर्नमेंट विटनेस आगे सर्च चली। बर्तमान से दियों कोर्ट रे प्रोड्यूस कराई छि। कोर्ट आनला तार रूप कोठी कंपनी कोठी कंपनी केमती आसला डिस्ट्रीब्यूटर किए ये केमती आनले साधारणतः से माने पब्लिक को बिकी परिबे नहीं। आम सेटा बर्तमान जीव इन्वेस्टिगेशन जीव सोर्स ऑफ प्रोक्योरमेंट सोर्स ऑफ को कंपनी से आसला को कंपनी सीएनएफ किए प्लस से कागज जाला ये तो होचे मीडिया मात्र कैरियर मान कोरियर्स। तो आम तापर पहुंचू एठी ए सोंता के एरिया जे किंगपिन किए आम तापर रचू। बरगढ़ रु सुशांत साहू का रिपोर्ट, सरकार न्यूज।